हे हेलो एवरीबॉडी, सो वेलकम बैक अगेन। ये वीडियो इसलिए बनाई जा रही है कि हम पर्टिकुलर एक एक गाड़ी स्टॉक में दिखाते हैं, लेकिन इस वीडियो के बनाते बनाते के दौरान मैं पीछे मिनी कूपर भी दिखा दूंगा, मैं M4 भी दिखा दूंगा, मैं मुस्टैंग पे भी हाथ रख के दिखा दूंगा, मैं C300 कन्वर्टेबल भी दिखा दूंगा, मैं लैम्बो भी दिखा दूंगा, मैं करेरा भी दिखा दूंगा, मैं बेंटले भी दिखा दूंगा, मैं पीछे खड़ी X7 भी दिखा दूंगा। मैंने ये सारी गाड़ियां और ये स्टॉक इसलिए दिखाया है कि अगर आप इनके परचेजर हो जेन्युइन, अगर आप इसको लेना चाहते हो, तो जो भी चीज़ इस दौरान आपको समझ आई है उसके लिए आप हमें कांटेक्ट करें, हमें मैसेज करें या हमें कॉल कर लें। स्टॉक बहुत सारा है, स्पोर्ट्स गाड़ी का, कन्वर्टेबल गाड़ी का, यूनिक गाड़ी का, नॉर्मल गाड़ी का, C क्लास का, E क्लास का, डिफेंडर का। जिस मर्जी गाड़ी के लिए कांटेक्ट करें और फिर हमारे स्टाफ द्वारा डिटेल्स पाएं। थैंक यू।